नाज़रीन, जहाज से परिंदा टकराना कितना खतरनाक हो सकता है। मेक्सिको के मुसाफिर जहाज से परिंदा टकराने की वीडियो वायरल हो गई है। टेक ऑफ के चंद सेकंड्स बाद इंजन से परिंदा टकरा गया, जिसके बाद हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। परिंदा टकराने से जहाज का इंजन फेल हो गया। मुसाफिरों में खौफ व हिरास फैल गया। हादसा 14 जुलाई को पोर्तो वल्यार्ता शहर के एयरपोर्ट पर पेश आया। जी हां, आपको बताएं कि जहाज से परिंदा टकराना कितना खतरनाक होता है। मेक्सिको के जहाज से परिंदा टकराने की वीडियो वायरल हो गई है। टेक ऑफ के चंद सेकंड्स बाद इंजन से परिंदा टकरा गया और इसके बाद हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। परिंदा टकराने से जहाज का इंजन फेल हुआ। मुसाफिरों में खौफ व हरास भी फैल गया।